देखो मैं घर में था, घर के बाहर में जा रहा था। थोड़ी देर में देख रहा था क्या हो रहा क्या नहीं घर में। अभी घर के बाहर में थोड़ी देर में जाने वाला था। मैं वैसे जैसे ही घर के बाहर आया तो मैंने रोड पे देखा कि कुछ तो भी हो रहा है रोड पे। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है लास्ट में। ये देखो मैं दिखा हल्दी डाली थी, हल्दी है बाहर डाली हुई। अभी वो देखो गाड़ी जा रही है रास्ते में, वो देखो अभी बड़ा सा ट्रक है जो बहुत स्पीड में जा रहा है। अब दिखाता हूँ मैं आपको। अभी वो देखो ट्रक जा रहा है, कितना स्पीड में जा रहा है, देखो क्या होता है।